बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हाल है दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आइए जी आपको दिखाते हैं आज यूनाइटेड 125 2020 मॉडल। इसकी आपको सर्दी में स्टार्टिंग, जैसे कि बारिशों का सीज़न है, रात भर बारिश होती रही है और अब सुबह हम इसको चेक करते हैं स्टार्टिंग। कोई चौक हमने नहीं देनी इसको, और चौक के बगैर देखते हैं स्टार्ट होता है या नहीं होता। और ये अब तक चल चुकी है 10,695 किलोमीटर। ये देख सकते हो सर, किसी किस्म की कोई चौक नहीं मैंने दी इसको, आपके सामने है। और इसकी कंडीशन आप देख लें। पहले किक का स्टार्ट है, कोई चौक नहीं दी हुई, और बाइक जो है अपने रिदम में स्टार्ट है और चल रही है। इसके जो मैंने टैंकी टॉप के जो हैं वो चेंज किए हुए हैं। और अब इसको मैं आपका साउंड टेस्ट करवाता हूँ। ये पाकिस्तानी बाइक है, चाइना की बाइक नहीं है। यूनाइटेड को हम कहते हैं कि ये चाइनी है, ये पाकिस्तानी है, लेकिन बेहतरीन चल रही है। अब मुझे इसको तीसरा साल स्टार्ट हो गया और अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल बेहतरीन चल रही है, कोई मसला नहीं।